Carnot's engine. कार्नोट्स इंजन बेसिकली एक आइडियल इरिवर्सिबल इंजन है जो कि दो टेम्परेचर्स T1 एंड T2 के बीच में काम करता है। T1 मीन्स सोर्स का टेम्परेचर, T2 मीन्स सिंक का टेम्परेचर। दिस इंजन वाज डिजाइन्ड बाय सैडी कार्नोट इन 1824। ये जो इंजन है टोटल 4 स्टेप्स फॉलो करता है, जिनमें से 2 आइसोथर्मल प्रोसेसेस रहते हैं और 2 एडियाबैटिक प्रोसेसेस रहते हैं। इन चारों को कंबाइन करके जो साइकिल बनता है उसे हम कार्नोट साइकिल कहते हैं। क्या कितने प्रोसेसेस हैं? टोटल 4 प्रोसेसेस हैं। इन 4 प्रोसेसेस में से जो 2 हैं वो आइसोथर्मल हैं और 2 एडियाबैटिक प्रोसेसेस हैं। इन चारों प्रोसेसेस को कंबाइन करके एक साइकिल पूरा होता है और उस कंप्लीट साइकिल को हम कार्नोट साइकिल कहते हैं। दैट कंप्लीट साइकिल इज कॉल्ड कार्नोट साइकिल which is made up of 4 processes, 2 are isothermal and 2 are adiabatic। ये 2 टेम्परेचर्स T1 एंड T2 के बीच में काम करता है। T1 इज सोर्स टेम्परेचर ऑफ सोर्स, T2 इज टेम्परेचर ऑफ सिंक। कार्नोट इंजन बेसिकली एक आइडियल इंजन है। आइडियल इंजन है जो कि प्रैक्टिकली अचीव नहीं किया जा सकता, ठीक है, विच इज इम्पॉसिबल टू अचीव प्रैक्टिकली। बस इस इंजन को हम दूसरे इंजन की एफिशिएंसी के साथ कंपेयर करते हैं। मींस जो इंजन हमने डिजाइन किया उसकी एफिशिएंसी कार्नोट इंजन की एफिशिएंसी के मुकाबले में कितनी है। मींस कार्नोट इंजन आइडियल इंजन है, इसकी एफिशिएंसी सबसे ज्यादा है, तो जो इंजन हमने डिजाइन किया उसकी एफिशिएंसी इसके मुकाबले में कितनी है उसे कंपेयर करने के लिए हम कार्नोट इंजन को यूज करते हैं। अदरवाइज इट इज जस्ट अ theoretical concept, it is just an ideal situation. It is used to compare efficiency of practical engines. Okay, अब किसी कार्नोट हीट इंजन की कंस्ट्रक्शन क्या है? किसी कार्नोट इंजन में मेन 4 पार्ट्स रहते हैं। फर्स्ट वन इज सिलेंडर। सिलेंडर क्या है? सिलेंडर वो जगह है जो कि या वो अरेंजमेंट जो कि वर्किंग सब्सटेंस को कैरी करता है। सिलेंडर की 2 वॉल्स या ये वाली वॉल साइड वॉल्स को साइड वॉल्स आर इंसुलेटेड एंड दिस सिलेंडर इज connected with a frictionless piston which is also insulated, but base of this cylinder is conducting. Piston, these are walls and both of these are insulated. Means adiabatic walls and there will be no exchange of heat between system and surrounding through walls of the piston and through walls of the cylinder and through piston, but जो बेस है वो कंडक्टिंग है। अगर कोई हीट एक्सचेंज होती है तो इसी के थ्रू होगी। क्लियर? अब सेकंड पार्ट, यहां पर हमारे पास आएगा सोर्स। सोर्स बेसिकली वो जगह है यहां से हम हीट को एब्सॉर्ब करते हैं। मींस दिस रिप्रेजेंट हीट रिजर्वायर, हीट का भंडार है। इसमें से जितनी मर्जी हीट एब्सॉर्ब करते रहो।
कभी भी इसका टेम्परेचर लॉस नहीं होगा, कभी भी इसका टेम्परेचर कम नहीं होगा। टेम्परेचर कम ना होने का मतलब है कि इसकी थर्मल कैपेसिटी इनफाइनाइट है। थर्मल कैपेसिटी इज इनफाइनाइट। जितनी मर्जी हीट इससे एब्सॉर्ब करते रहो, टेम्परेचर ऑफ सोर्स विल रिमेन कांस्टेंट। ओके, अब हमारे पास है सिंक। सिंक बेसिकली हीट रिजर्वायर है बट एट लो टेम्परेचर। इसमें हम हीट को रिजेक्ट करते हैं। दिस इज आल्सो हीट रिजर्वायर। हम इसमें जितनी मर्जी हीट फेंकते रहें, इसकी थर्मल कैपेसिटी भी इनफाइनाइट होने की वजह से इसका टेम्परेचर कभी राइज नहीं करेगा। देखो बेटा, सोर्स का टेम्परेचर ज्यादा है एज कंपेयर टू सिंक। सोर्स से हम हीट को एब्सॉर्ब करेंगे, हीट एब्सॉर्ब करने से उसका टेम्परेचर फॉल नहीं करेगा। सिंक पे हम हीट को रिजेक्ट करेंगे, उसका टेम्परेचर कम है, और जितनी मर्जी हीट रिजेक्ट कर दें तो इसका टेम्परेचर राइज नहीं करेगा, ठीक है, विदाउट चेंज इन टेम्परेचर। इसमें भी हम लिख सकते हैं कि जो थर्मल कैपेसिटी है वो इनफाइनाइट है। अब इसके अलावा हमारे पास एक है इंसुलेटेड स्टैंड। वी हैव इंसुलेटेड स्टैंड। इंसुलेटेड स्टैंड क्या है? बेसिकली इंसुलेटेड स्टैंड को हम बेस के साथ, सिलेंडर के बेस के साथ जोड़ देते हैं। यहां पर ऐसे जब इंसुलेटेड स्टैंड को बेस के साथ जोड़ा जाएगा तो ये जो सिलेंडर पिस्टन सिस्टम है ये कंप्लीटली इंसुलेटेड हो जाएगा। इट विल बी आइसोलेटेड फ्रॉम द सराउंडिंग एंड हेंस there cannot be any exchange of heat from any side of the cylinder piston system. Okay, आप इसे लिख सकते हो insulated stand. This is insulated stand. Insulated stand का पर्पस क्या है? हीट एक्सचेंज को टोटली बंद कर देना ताकि हम एडियाबैटिक प्रोसेस कर सकें। कई बुक्स में सोर्स को ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है कि इसमें जो 3 वॉल्स हैं उनको एडियाबैटिक शो कर देते हैं। ओके, मींस अब सोर्स का ये वाला हिस्सा हम ये वाली साइड इसके साथ जोड़ेंगे। मींस जब भी हीट एक्सचेंज होगी इस साइड से सिलेंडर के बेस के साथ एक्सचेंज होगी। सिमिलरली जब हम सिंक की बात करते हैं तो सिंक में भी कई बुक्स में डायग्राम ऐसे बनाई रहती है कि यहां पर हमने इसको इंसुलेट कर दिया एंड जब हम सिंक को सिलेंडर सिस्टम के साथ अटैच करेंगे तो यहां पर हीट एक्सचेंज होगी थ्रू दिस साइड ओनली। ठीक है, ये आपको क्लियर है, दोनों ही मेथड्स बिल्कुल ठीक है। अब इस सिलेंडर पिस्टन सिस्टम के अंदर वर्किंग सब्सटेंस भरा रहता है which is ideal gas. Here we have working substance which represent ideal gas. Basically ideal gas ही हीट को एक्सचेंज करेगी, हीट एब्जॉर्ब करने के बाद वर्क डन करेगी और बाकी की हीट को सिंक के ऊपर रिजेक्ट करेगी। अब किसी भी एक बार पार्ट्स के नाम लिख लें। सिलेंडर लिख लिया, उसके बाद सोर्स के बाद हम लिख सकते हैं सिंक एंड देन वी हैव वर्किंग सब्सटेंस एंड इन लास्ट वी हैव इंसुलेटेड स्टैंड। देखिए 5 हो गया ना वर्किंग सब्सटेंस को ऐड करके। and these are 5 important or main parts of Carnot heat engine. Okay, and now we have Carnot cycle. Carnot cycle में बेसिकली हम किसी वर्किंग सब्सटेंस को
4 स्टेप्स में एक रिवर्सिबल साइकिल के थ्रू पास करते हैं। कितने स्टेप्स में? 4। हमने अभी बात की थी 2 आइसोथर्मल एंड 2 एडियाबैटिक। 4 स्टेप्स के थ्रू एक रिवर्सिबल साइकिल को कंप्लीट करते हैं। अब उन्हीं चारों स्टेप्स को 1 बाय 1 करके स्टडी करेंगे। फर्स्ट स्टेप इज isothermal expansion. First step is isothermal expansion. इस स्टेप में क्या किया जाता है उसको साथ 1 मिनट उसे समझने के लिए ना हम यहाँ पर साथ में एक डायग्राम भी पीवी डायग्राम भी ड्रॉ करेंगे। एक्स एक्सिस के अलोंग हमारे पास वॉल्यूम रहेगा और वाई एक्सिस के अलोंग हमारे पास प्रेशर रहेगा। वाई एक्सिस के अलोंग प्रेशर, एक्स एक्सिस के अलोंग वॉल्यूम। ओके, इतना ड्रॉ कर लीजिए। हमारा फर्स्ट स्टेप क्या है? आइसोथर्मल एक्सपेंशन। आइसोथर्मल एक्सपेंशन के लिए हम इस सोर्स को यहाँ पर जोड़ देते हैं। मीन्स बेसिकली हम अपने सिलेंडर पिस्टन सिस्टम के साथ सोर्स को अटैच कर देते हैं जिसका टेम्परेचर कितना है? T1। ये साइड्स हमारे पास क्या थी? इंसुलेटेड। तो ये जो जगह थी ये किसे रिप्रेजेंट कर रही थी? थर्मल कांटेक्ट को। थर्मल कांटेक्ट का मतलब होता है कि इस जगह से हीट एक्सचेंज हो सकती है। अब इस सिस्टम का टेम्परेचर इंक्रीज करने की कोशिश करेगा, ठीक है। बट क्योंकि प्रोसेस आइसोथर्मल है तो ये गैस एक्सपैंड करना शुरू कर देगी सो दैट टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट। ओके, तो अब इसकी वजह से अल्टीमेटली होगा क्या? कुछ अमाउंट ऑफ हीट यहाँ से सप्लाई की जाएगी। लेट अस से दैट Q1 अमाउंट ऑफ हीट इज सप्लाइड फ्रॉम द सोर्स, या आप कह सकते हो जो Q1 अमाउंट है दैट इज एब्सॉर्ब्ड बाय द वर्किंग सब्सटेंस। एब्सॉर्ब्ड बाय द वर्किंग सब्सटेंस। अब क्योंकि सब्सटेंस ने हीट को एब्सॉर्ब किया है एंड टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ है, टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ मीन्स इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आया, तो जितनी भी हीट सप्लाई की गई थी सारी की सारी हीट वर्क डन में कन्वर्ट हो जाएगी। सारी की सारी हीट इस पिस्टन को ऊपर को मूव करने में यूटिलाइज हो जाएगी। मीन्स जो भी हीट एब्सॉर्ब की गई होल अमाउंट ऑफ हीट विल बी यूज्ड अप इन डूइंग वर्क बाय द सिस्टम। हमने अभी ये कहा कि स्टेप 1 में जब आइसोथर्मल एक्सपेंशन हो रही थी, पिस्टन बाहर को मूव कर रहा था, तो जो वर्क डन था वो सारे का सारा हीट से ही आया था जो हीट एब्सॉर्ब हुई थी। हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में आइसोथर्मल के केस में एक्सपेंशन का फार्मूला वर्क डन का फार्मूला पढ़ चुके हैं। वो क्या था? nRT1 log नेचुरल लॉग V2 बाय V1। ओके, अब अगर इसे हम यहाँ पर पीवी डायग्राम पर रिप्रेजेंट करें तो ये कैसे आएगा? इट विल बी समथिंग लाइक दिस। हम ये आइसोथर्मल कर्व है, ए से बी तक के। ए पे प्रेशर था P1, वॉल्यूम था V1, टेम्परेचर था T1। बी पॉइंट पे प्रेशर होगा P2, वॉल्यूम होगा V2, टेम्परेचर होगा T1। T1 क्यों? क्योंकि ये आइसोथर्मल प्रोसेस है। This AB process is isothermal, so there will be no change in temperature. Here temperature and before and after process temperature will remain same, that is T1। और हम ये पहले से ही पढ़ चुके हैं कि area under this graph should give us work done। Means अगर मैं इस और B के अंदर जो एरिया इनक्लोज हो रहा है बाय वॉल्यूम एक्सिस उसे लिखूं, दैट एरिया विल आल्सो रिप्रेजेंट वर्क डन। मीन्स अगर इस पॉइंट को M और इसे K लिखूं तो क्या ये वाला एरिया मेरे पास आ जाएगा?
ये कितना एरिया आएगा, कितना लिख सकते हैं इसे, एरिया ABMKA, ABMKA. Okay, let us say this is equation number 1. अब हम चलते हैं स्टेप नंबर 2 पर। स्टेप नंबर 2 में जो हमारे पास प्रोसेस है वो है एडियाबैटिक एक्सपेंशन। एडियाबैटिक एक्सपेंशन। एडियाबैटिक एक्सपेंशन के लिए अब हम क्या करते हैं, अब इस सोर्स को यहां से हटा के इसके साथ इंसुलेटेड स्टैंड, सिलेंडर पिस्टन सिस्टम के साथ इंसुलेटेड स्टैंड यहां पर अटैच कर देते हैं। बट फिर भी ये पिस्टन जो है इट कीप ऑन एक्सपेंडिंग, मीन्स देयर इज एक्सपेंशन बट देयर इज नो एक्सचेंज ऑफ हीट। आई रिपीट, जस्ट मेक अ स्मॉल डायग्राम हियर कि हमारे पास एक सिलेंडर पिस्टन सिस्टम है जिसमें यहाँ पर एक इंसुलेटेड स्टैंड है। इंसुलेटेड स्टैंड का पर्पस क्या था कि जो बेस वाला हिस्सा है, जो सिलेंडर पिस्टन सिस्टम का बेस वाला हिस्सा है उसे भी पूरी तरह से इंसुलेट कर देना। अभी हो गया, यहाँ पर क्या थी हमारे पास, गैस। ठीक है, ये जो नीचे मैंने शो किया ये क्या है, इंसुलेटेड स्टैंड। अब ये इंसुलेटेड स्टैंड जो है ये कोई हीट एक्सचेंज होने नहीं देगा, बट सिस्टम फिर भी एक्सपेंड कर रहा है। जब हीट एक्सचेंज ना हो तो प्रोसेस कौन सा होता है, इट्स एडियाबैटिक प्रोसेस। अब एक्सपेंशन हो रही है, सिस्टम वर्क कर रहा है, तो प्रोसेस क्या बन जाएगा, एडियाबैटिक एक्सपेंशन। मीन्स कार्नोट साइकिल का सेकंड स्टेप जो रहता है वो होता है एडियाबैटिक एक्सपेंशन। अब एडियाबैटिक प्रोसेस के दौरान वर्क विल बी डन बाय द गैस एंड लेट अस सपोज दैट ड्यूरिंग दिस एक्सपेंशन जो वेरिएबल्स हैं, स्टेट वेरिएबल्स हैं, वो चेंज हो गए। प्रेशर हो गया P3, वॉल्यूम हो गया V3 और टेम्परेचर हो गया T2। अब ये बात समझो, हम कोई हीट एक्सचेंज कर नहीं रहे बट एक्सपेंशन हो रही है, तो एक्सपेंशन इज डन एट द कॉस्ट ऑफ इंटरनल एनर्जी ऑफ द गैस, जिसका मतलब अब टेम्परेचर कम होगा। इनिशियली टेम्परेचर T1 था, अब टेम्परेचर कम होके कितना हो जाएगा, T2। हम लोगों ने एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए वर्क डन का फार्मूला पहले से ही पढ़ रखा है। इट इज NR T1 minus T2 upon gamma minus 1. This may also be given in terms of area under graph. अगर मैं यहाँ से एक ये लाइन ड्रॉ कर लूँ और इस पॉइंट को N मेंशन कर दूँ तो मेरे पास इस बार एरिया अंडर ग्राफ कितना आ जाएगा, AB, let us say this is C. It will be this much area, BCNMB. BCNMB will represent area under graph. ओके, अब हम आगे स्टेप नंबर 3 पर। स्टेप नंबर 3 है आइसोथर्मल कंप्रेशन। आइसोथर्मल कंप्रेशन। अच्छा, इसको लेट अस से दिस इज इक्वेशन नंबर 2। आइसोथर्मल कंप्रेशन में हम लोग अब इस सिंक को इस सिलेंडर पिस्टन सिस्टम के साथ अटैच कर देते हैं। मीन्स अभी हमारे पास सिचुएशन क्या है कि हमारे पास ये सिलेंडर पिस्टन सिस्टम विच इंक्लूजेस आइडियल गैस कॉल्ड वर्किंग सब्सटेंस। अब इसके साथ क्या अटैच कर दिया गया, इंसुलेटेड स्टैंड, सॉरी दिस इज सिंक। इसके साथ अटैच कर दिया गया सिंक हुज टेम्परेचर इज T2। अब ये पिस्टन नीचे को मूव कर रहा है। पिस्टन के नीचे को मूव करने का मतलब है कि अभी कंप्रेशन हो रही है। कंप्रेशन के दौरान
हीट टेम्परेचर बढ़ने की कोशिश करेगा, बट ये जो थर्मल कांटेक्ट है उसके थ्रू हीट सिंक में भेज दी जाएगी, जिससे अब इस सिस्टम का टेम्परेचर कांस्टेंट यानी कि T2 मेंटेन रखा जा सकता है। कंप्रेशन हो रही है बट टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट, देयरफॉर दिस प्रोसेस शुड बी कॉल्ड आइसोथर्मल कंप्रेशन। अब आइसोथर्मल प्रोसेस में जो हीट है इट इज रिलीज्ड और यू कैन से रिजेक्टेड बाय द गैस टू द सिंक and let us say W3 is the amount of work done by the surrounding on the system. Work done कितना हुआ? W3. W3 is the work done by the surrounding on the system. And इस दौरान जो हीट रिलीज हुई वो सिंक में भेज दी गई। क्योंकि सिस्टम का टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ, इट मीन्स इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आया। मीन्स जितना भी वर्क डन हुआ वो सारा हीट की फॉर्म में ही कन्वर्ट हो गया। W3 इज इक्वल टू Q2। ध्यान दो बेटा, यहाँ पर मैं Q3 नहीं लिख रहा क्योंकि सेकेंड स्टेप कौन सा था? एडियाबैटिक एक्सपेंशन। एडियाबैटिक प्रोसेस में ना कोई हीट एक्सचेंज, एडियाबैटिक प्रोसेस में कोई भी हीट एक्सचेंज नहीं होती है, तो यहाँ पर हमने Q2 लिखा ही नहीं था। तो ये थर्ड स्टेप में जब वर्क डन W3 है तब हीट Q2 लिखेंगे। क्योंकि ये आइसोथर्मल प्रोसेस है तो इसमें वर्क डन का फॉर्मूला आएगा nRT2 log ऑफ V3 by V4। कैसे? अब हम कहते हैं कि ये प्रोसेस हमारा एक्सपेंशन के बाद कंप्रेशन की तरफ जा रहा है। ये कौन सी कंप्रेशन थी? आइसोथर्मल compression. Okay, this is isothermal compression. और हम A, B, C किस पॉइंट पे पहुंच गए? D पॉइंट पे। D पॉइंट पे कंडीशंस क्या हो गई? प्रेशर P4, वॉल्यूम V4 और टेम्परेचर T2। क्योंकि प्रोसेस आइसोथर्मल है तो टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आएगा। अब इस केस में अगर हमें एरिया लिखना हो तो एरिया कितना आएगा? यहां से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं से L। अब इस प्रोसेस ने कितना एरिया इनक्लोज किया? CDLMC is area enclosed by isothermal compression. Okay, let us say this is equation number 3. अब आखिरी स्टेप एडियाबैटिक कंप्रेशन लिखिए। स्टेप 4 which is adiabatic compression। इस स्टेप में हम लोग दोबारा से इस सिलेंडर पिस्टन सिस्टम के साथ इंसुलेटेड स्टैंड को अटैच कर देते हैं ताकि फिर से कोई हीट एक्सचेंज ना हो पाए, ताकि फिर से जो प्रोसेस है वो एडियाबैटिक प्रोसेस हो सके। अब इन दोनों को आपस में अटैच कर दिया, बट जो सिस्टम है यानी कि जो गैस है वो अभी भी कंप्रेस हो रही है। गैस के कंप्रेस होने का मतलब क्या है कि देयर विल बी इंक्रीज इन हीट ऑफ द सिस्टम। हीट एक्सचेंज नहीं हो रही। आई थिंक आई शुड से देयर विल बी राइज इन टेम्परेचर, क्योंकि हीट एक्सचेंज तो जीरो है, प्रोसेस इज एडियाबैटिक। बेटर वर्ड इज देयर विल बी राइज इन टेम्परेचर ऑफ द सिस्टम एंड देयर विल बी चेंज इन स्टेट वेरिएबल्स प्रेशर, वॉल्यूम एंड टेम्परेचर। ओके, अब एडियाबैटिक प्रोसेस में जो वर्क डन है W4 वो कितना दिया जाएगा? इसमें भी हीट एक्सचेंज तो जीरो है। एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए इक्वेशन हमने पढ़ रखी है वर्क डन के लिए NR इंटू T1 माइनस T2 अपॉन गामा माइनस 1 एंड दैट मे बी रिटन एज एरिया। हम देखो बेटा, ये हमारा फोर्थ स्टेप है। जो कार्नोट साइकिल होता है वो होता है रिवर्सिबल साइक्लिक प्रोसेस।
मीन्स हम वापस डी से ए तक पहुंचेंगे। अगर हम डी से ए तक वापस पहुंच रहे हैं तो फाइनल कंडीशन P1, V1 और T1 ही होंगी। और इस केस में जो एरिया इनक्लोज होगा वो ये वाला होगा, एंड ये एरिया कितना होगा, DAKLD। इट विल बी DAKLD, and let us say this is equation number 4. अब हम यहां पर बात करेंगे नेट वर्क डन बाय द गैस पर साइकिल। नेट वर्क डन बाय द गैस साइकिल, नेट वर्क डन बाय गैस पर साइकिल। देखो बेटा, जो टोटल वर्क डन है वो W1 प्लस W2 प्लस W3 प्लस W4 है, बट इसमें से जो W1 एंड W2 है ये दोनों एक्सपेंशन को रिप्रेजेंट करते हैं। एक्सपेंशन के लिए वर्क डन पॉजिटिव रहता है और कंप्रेशन के लिए जो वर्क डन है वो नेगेटिव रहता है। तो अगर मैं साइन कन्वेंशन को ध्यान में रखता हुआ लिखूं तो आई विल राइट डाउन W1 प्लस W2 माइनस W3 प्लस W4। W3 एंड W4 बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहे हैं वर्क डन ऑन द गैस, W1 प्लस W2 रिप्रेजेंट कर रहे हैं वर्क डन बाय द गैस। दिस रिप्रेजेंट वर्क डन बाय गैस, दिस रिप्रेजेंट वर्क डन ऑन गैस। अब जब इनको सिंप्लीफाई करते हैं, इक्वेशन देखते हैं W2 वाली और W4 वाली। ध्यान से देखना, यहां पर वैल्यू कितनी आई, nRT1 माइनस T2 अपॉन गामा माइनस 1। यहां पर भी कितनी थी, nRT1 माइनस T2 अपॉन गामा माइनस 1। तो W2 और W4 बिल्कुल सेम है, ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो हमारे पास इस केस में जो नेट वर्क डन है वो कितना बचेगा, W1 माइनस W3। W1 की वैल्यू कितनी थी, यहां पर देखो Q1। W3 की वैल्यू कितनी थी, Q2। यानी कि हम इसे ये भी लिख सकते हैं Q1 माइनस Q2। तो हमारे पास यहां से जो कंक्लूजन आ गया वो क्या था कि नेट वर्क डन बाय गैस पर साइकिल इज गिवन बाय Q1 माइनस Q2। ओके, नाउ वी विल टॉक अबाउट वर्क डन इन टर्म्स ऑफ एरिया अंडर PV डायग्राम। देखो, फर्स्ट स्टेप में हमारे पास एरिया कितना आया था, आइसोथर्मल एक्सपेंशन में ये वाला, फिर एडियाबैटिक एक्सपेंशन में एरिया ये वाला आया था। मींस ये जो येलो से मैंने शेड किया ये रिप्रेजेंट कर रहा है टोटल एरिया, टोटल वर्क डन ड्यूरिंग एक्सपेंशन। और जब कंप्रेशन हुई तो पहले ये वाला एरिया हट गया, हमने इसको माइनस करना था क्योंकि इन दिस केस वर्क इज डन ऑन द सिस्टम। फिर ये वाला एरिया हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया फोर्थ स्टेप में एडियाबैटिक कंप्रेशन में। तो कर के हमारे पास एरिया बचा कितना, एरिया इनक्लोज बाय दिस कर्व, मींस दिस एरिया इनक्लोज बाय कर्व विल रिप्रेजेंट नेट वर्क डन ड्यूरिंग कंप्लीट साइकिल। मींस आप वर्क डन को ऐसे भी लिख सकते हो, एरिया इनक्लोज बाय कर्व ABCDA। ओके, and now we have efficiency of a Carnot cycle. Efficiency of a Carnot cycle, या आप कह सकते हो Carnot इंजन, एक ही बात है। एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है, हम लोगों ने जब हीट इंजन पढ़ा था तब लिखा था आउटपुट अपॉन इनपुट। आउटपुट हमारे पास जो मैकेनिकल वर्क है W है, और इनपुट जो हमने हीट एब्जॉर्ब की फ्रॉम द सोर्स ताकि हम उस मैकेनिकल वर्क को कर सके। फिर हमने अभी प्रूव किया W किसके इक्वल है, Q1 माइनस Q2 बाय Q1। यही हो गया, इट मीन्स दैट वी कैन राइट 1 माइनस Q2 बाय Q1। ओके, हमने अभी Q1 और Q2 की वैल्यूज ड्राइव की थी। ये कितनी आई थी, nRT2 log ऑफ V3 बाय V4 अपॉन यहां पे आया था nRT1 log ऑफ V2 बाय V1।
मेरे ख्याल से यही था। NR विल कैंसिल आउट, तो हमारे पास ईटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1 माइनस T2 बाय T1 log ऑफ V3 बाय V4 अपॉन log ऑफ V2 बाय V1। ठीक है, लेट अस से दिस इज इक्वेशन नंबर 5। इसको अभी बाद में सॉल्व करेंगे। चलिए अब हम सभी स्टेप्स की बात करते हैं। हमारे पास फर्स्ट स्टेप क्या था, आइसोथर्मल एक्सपेंशन। आइसोथर्मल एक्सपेंशन में इक्वेशन क्या होती है, P1 V1 इज इक्वल टू P2 V2। फिर कौन सा था, एडियाबैटिक, उसमें इक्वेशन क्या होती है, PV रेज़ टू पावर गामा इज कांस्टेंट। तो उसे मैं अभी यहां पर क्या लिख सकता हूं, आई थिंक सेकंड से थर्ड स्टेप, सॉरी सेकंड पॉइंट से थर्ड पॉइंट में जाएंगे, P2 V2 रेज़ टू पावर गामा इज इक्वल टू P3 V3 रेज़ टू पावर गामा। उसके बाद अगला स्टेप आइसोथर्मल कंप्रेशन, वो आ जाएगा P3 V3 इज इक्वल टू P4 V4। आखिर में एडियाबैटिक कंप्रेशन क्या बन जाएगा, P4 V4 रेज़ टू पावर गामा is equal to P1 V1 raised to power gamma. Let us say this is equation number 6, 7, 8 and 9. इन चारों इक्वेशंस को 6, 7, 8, 9 को मल्टीप्लाई कर देते हैं। इधर से मल्टीप्लाई किया P1 P2 P3 P4, ये टर्म्स मल्टीप्लाई हो जाएंगी। इनको मल्टीप्लाई किया P2 P3 P4 P1, मीन्स इनको मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, हम लिख सकते हैं P1 P2 P3 P4 इंटू V1 V2 रेज़ टू पावर गामा V3 V4 रेज़ टू पावर गामा इज इक्वल टू P2 P3 P4 P1 V2 V3 रेज़ टू पावर गामा V4 इंटू V1 रेज़ टू पावर गामा। अब ये चारों टर्म्स P1 वाली P1 P2 P3 P4 कैंसिल आउट हो जाएंगी। हमारे पास बचा क्या, V1 इंटू V2 रेज़ टू पावर गामा V3 इंटू V4 रेज़ टू पावर गामा इज इक्वल टू V2 V3 रेज़ टू पावर गामा V4 इंटू V1 रेज़ टू पावर गामा। ओके, अब मुझे टर्म चाहिए V3 बाई V4, तो मैं V3 बाई V4 बनाने की कोशिश करूंगा। ये V3 रेज़ टू पावर गामा था, ये रहा V4। अब इन दोनों को इधर शिफ्ट कर लेता हूँ, डिवाइडेड बाय V3, ये इधर शिफ्ट किया V4 रेज़ टू पावर गामा। सिमिलरली इधर आ जाएगा मेरे पास V1 इंटू V2 रेज़ टू पावर गामा, और इस V2 को, ये V1 को उधर शिफ्ट कर देंगे। क्या आ जाएगा, डिवाइडेड बाय V2 इंटू V1 रेज़ टू पावर गामा। अब सिंपल मैथमेटिक्स से आपको क्लियर हो जाएगा, ये बन जाएगा V2 बाई V1 रेज़ टू पावर गामा -1, और इधर बन जाएगा V3 बाई V4 रेज़ टू पावर गामा -1। कैसे, जब ये टर्म ऊपर जाएगी -1, जब ये नीचे आएगी तो गामा -1। अब ये दोनों तरफ से पावर्स कैंसिल आउट हो जाएंगी, तो हमारे पास आ जाएगा V2 बाई V1 इज इक्वल टू V3 बाई V4। लेट अस से दिस इज इक्वेशन नंबर 10। अब जब हम इस इक्वेशन नंबर 10 की वैल्यू, ये वाली वैल्यू इक्वेशन नंबर 5 में पुट करेंगे, तो देखो बेटा V3 बाय V4 कितना हो जाएगा, V2 बाय V1, ये हो जाएगा V2 बाय V1। तो ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, मीन्स ये दोनों टर्म्स कैंसिल आउट हो जाएंगी, और हमारे पास एफिशिएंसी की वैल्यू कितनी बचेगी, एफिशिएंसी इज इक्वल टू 1 माइनस T2 बाय T1। तो लिखिए यूजिंग इक्वेशन नंबर 5 एंड 10, यूजिंग इक्वेशन नंबर 5 एंड इक्वेशन नंबर 10, ईटा इज इक्वल टू 1 माइनस T2 बाय T1। ठीक है, दिस इज व्हाट वी वांट टू ड्राइव। नाउ वी हैव सम डिस्कशन ऑन एफिशिएंसी ऑफ कार्नोट्स हीट इंजन। जो हमने अभी एफिशिएंसी का फार्मूला लिखा वो क्या था, 1 माइनस T2 बाय T1, या हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं T1 माइनस T2 बाय T1। उससे पहले हमने ये लिखा था 1 माइनस Q2 बाय Q1,
या हम इसे लिख सकते हैं Q1 माइनस Q2 बाय Q1। अब अगर हम ध्यान से देखें तो किसी भी कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी 100% नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि 100% एफिशिएंसी होने के लिए हमें क्या चाहिए, यानी कि एफिशिएंसी को 1 करने के लिए T2 की वैल्यू 0 चाहिए। हमें चाहिए सिंक का टेम्परेचर 0 केल्विन। दैट कैन नॉट बी अचीव्ड, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। दूसरी ऑप्शन हो सकती है कि ईटा को 1 करने के लिए हम T1 की वैल्यू को इनफाइनाइट कर दें, तभी ये टर्म 0 हो जाएगी। यानी कि हम सोर्स के टेम्परेचर को इनफाइनाइट कर दें, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। मींस किसी भी हालात में कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी 100% नहीं हो सकती। ओके, सेकंड पॉइंट ध्यान से देखो, जो हमारा रिलेशन आया इसमें एफिशिएंसी किसके ऊपर डिपेंड करती है, T1 एंड T2। तो एफिशिएंसी ऑफ कार्नोट इंजन डिपेंड्स अपॉन टेम्परेचर ऑफ सोर्स एंड सिंक। टेम्परेचर ऑफ सोर्स एंड सिंक। It does not depend upon nature of working substance। ठीक है, मीन्स हम कौन सी गैस सिस्टम में ले रहे हैं, कौन सी आइडियल गैस सिस्टम में ले रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, हमारे सोर्स या सिंक के टेम्परेचर्स कितने हैं। अब लास्ट कंक्लूजन, थोड़ी सी जगह की प्रॉब्लम यहीं पे मैनेज कर लेंगे। अब देखिए, एफिशिएंसी हमने लिखी थी T1 माइनस T2 बाय T1। अगर T1 T2 इक्वल हो जाए तो इसका मतलब एफिशिएंसी 0 हो जाएगी। मतलब ये है कि हम कभी भी कोई ऐसा रिवर्सिबल हीट इंजन नहीं बना सकते जिसमें सोर्स और सिंक का टेम्परेचर सेम हो। मींस एक हीट इंजन के लिए सोर्स और सिंक के टेम्परेचर का अलग अलग होना जरूरी है। In fact, source should be always at high temperature। अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि क्या हम कार्नोट हीट इंजन को प्रैक्टिकली डिजाइन कर सकते हैं, प्रैक्टिकली इसे बना सकते हैं? आंसर इज नो। कार्नोट हीट इंजन सिर्फ और सिर्फ एक आइडियल इंजन है। इस इंजन को प्रैक्टिकली बनाया नहीं जा सकता। इसकी वजह, नंबर 1, हमने ये कहा था जो सोर्स या सिंक हैं उनकी कैपेसिटी, थर्मल कैपेसिटी क्या है, इनफाइनाइट। बट इट इज डिफिकल्ट टू अचीव अ सोर्स और सिंक हैविंग इनफाइनाइट थर्मल कैपेसिटी। ठीक है, इनफाइनाइट थर्मल कैपेसिटी डिजाइन करना पॉसिबल नहीं है। तो फर्स्ट ये कंडीशन होगी जिसकी वजह से हम कार्नोट हीट इंजन को प्रैक्टिकली रियलाइज नहीं कर सकते। सेकंड, हमने बात की थी जो वर्किंग सब्सटेंस है वो आइडियल गैस होनी चाहिए। बट हमें पता है कोई भी गैस आइडियल गैस नहीं होती। हर गैस का बिहेवियर कम या ज्यादा आइडियल बिहेवियर से डेविएट करता है। No real gas fulfills the ideal gas behavior conditions। Third point is, हमने assumption ली थी, एक मिनट, हमने assumption ली थी जो सिलेंडर पिस्टन सिस्टम है वो फ्रिक्शनलेस है। बट कोई भी अरेंजमेंट, कोई भी मैकेनिकल अरेंजमेंट परफेक्टली फ्रिक्शनलेस नहीं बनाया जा सकता। हमने assumption ली थी कि ये फ्रिक्शनलेस है, बट ये परफेक्टली फ्रिक्शनलेस पॉसिबल नहीं है।
ओके फिर हमने ये अजम्पशन ली थी जो प्रोसेस है वो रिवर्सिबल है। रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए कंडीशंस रिवर्सिबल है, कंडीशंस होती हैं कि प्रोसेस शुड अकर एट वेरी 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 स्लो रेट, शुड अकर एट वेरी स्लो रेट, ठीक है, जिसे कि प्रैक्टिकली अचीव करना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। इट इज डिफिकल्ट टू अटेन द कंडीशंस ऑफ रिवर्सिबिलिटी बिकॉज ऑफ processes of expansion and compression should be carried out at very very slow rate, जो कि practically possible नहीं हो पाता। That's all about Carnot's heat engine.